सब्सक्राइब करें माई एडवेंचर हॉलिक यूट्यूब चैनल को और दबाएं इस बेल आइकन को। आपको मिल सके लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले, जो बिल्कुल फ्री है। हाँ जी, क्या हाल चाल है आप सबके। मैं आपका दोस्त साकिब पठान। और दोस्तों, आज की मेरी वीडियो है कोरोना वायरस के ऊपर। कोरोना वायरस से कैसे आप और आपके फैमिली मेम्बर्स और जो आपके जानने वाले हैं उनको आप सेफ रख सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि आप कोरोना वायरस से कैसे अपने आप को बचा सकते हैं और इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके औरों तक भी पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, कोई मैं साइंटिस्ट नहीं हूं। जस्ट जो चीज़ें मुझे इंटरनेट के थ्रू और जिन चीज़ों ने इन चीज़ों को फेस करा, सपोज जिन लोगों पे ये हुआ, उनके जो फीडबैक थे वो मैंने पढ़े और डॉक्टर्स के मैंने काफ़ी फीडबैक पढ़े, उसके अनुसार मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर आपको कोई इसमें परेशानी या कुछ चीज़ पूछनी हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी जो मैं मोस्टली वीडियो बनाता हूँ ट्रैवल रिगार्डिंग बनाता हूँ, जगह कहाँ कहाँ घूमना चाहिए आपको दिल्ली में, इंडिया में और अदर देश में, और क्या प्रोसीजर होता है। तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो इसी वीडियो के माध्यम से कोरोना वायरस के मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। कोरोना वायरस की स्टार्टिंग पिछले साल 2019 में नवंबर के महीने से स्टार्ट हो गया था चाइना के वुहान शहर में, और वुहान से इसकी स्टार्टिंग हुई। स्टार्टिंग में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आई थी कि इसको धीरे धीरे जैसे जितने वीक बढ़े उतना ये लोग जो पेशेंट थे, वहाँ के लोग जो थे, जो वहाँ लोकल लोग रहते थे, वो बढ़ने लगे। और उन लोगों ने जो ट्रैवल करा या वहाँ जो स्टूडेंट पढ़ते थे, अलग अलग देशों के व्यापार करते थे, तो वो जब अपनी कंट्री जाने लगे, इस तरीके से धीरे धीरे ये बीमारी हर जगह बढ़ गई और फैल गई। इसके कुछ लोग इंडिया में भी स्टार्टिंग में आए, इटली से और अलग अलग देशों से, जिसकी वजह से परेशानी और बढ़ गई है और अभी तक इसका इलाज नहीं मिल पाया है। लेकिन फिर भी सारी गवर्नमेंट और सारे जितने भी लॉ एंड फाउंडेशन है, WHO, और इसकी वजह से जितने भी ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर, और इकोनॉमिक लेवल काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया है। और इस हद तक सारी सरकारें, सारी गवर्नमेंट परेशान हैं इसकी इलाज ढूंढने के लिए, लेकिन अभी तक इलाज बिल्कुल सक्षम तरीके से नहीं मिल पाया है। बट फिर भी इसकी खोज चल रही है ताकि जल्द से जल्द इसकी दवाई मिल जाए और इसको रोका जा सके और लोगों को ठीक करा जा सके। बट कुछ चीज़ें हैं जो आज भी इस वक्त अगर हम यूज़ करें तो कुछ हद तक हम बच सकते हैं इस वायरस से, जो कि लोग डेली लाइफ में इसको इग्नोर करते हैं, इसका यूज़ नहीं करते। तो मैं इस वीडियो के ज़रिए आप सबको बताना चाहूँगा कि कोरोना वायरस की जिसका आज के टाइम में सबसे ज़्यादा खौफ है, जिससे लोग काफ़ी डरे हुए हैं, और गवर्नमेंट भी तरह तरह की स्कीम और नियम कानून बना रही है लोगों के लिए, लेकिन लोग कुछ उसे फॉलो कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। नेट पर भी आपने काफ़ी सर्च करा होगा। तो पहला, खांसी ये खांसी जो होती है और नज़ला जो होता है, ये है कोरोना वायरस नहीं है। कोरोना वायरस के लक्षण अलग तरह के हैं, भिन्न तरह के हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ। लाइक फर्स्ट थिंग, अगर कभी किसी को कोरोना वायरस है, वो उसकी खुद ही थोड़ी चीज़ें हैं जो कुछ जान सकता है, कुछ पहचान सकता है। पहला, खांसी के साथ नज़ला, नाक बहना, तीसरा बुखार, चौथा जिस्म में दर्द। तो अगर वो कोरोना वायरस की जांच कराता है तो माइट भी उसे कोरोना वायरस हो सकता है, इसका मीन ये नहीं है उसे कोरोना वायरस होगा। तो सबसे पहले अगर आपके अंदर ऐसी कोई डिसीज़ है, कोई प्रॉब्लम है, तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने घर में रहना है। और किन चीज़ों को ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है हाथ मिलाने से। हैंडशेक बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि जितने भी कंट्रीज़ के प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रेसिडेंट हैं, वो भी हैंडशेक नहीं कर रहे, क्योंकि ये हाथ के संपर्क में आने से ही बीमारी फैलती है। तो प्लीज़ हैंडशेक ना करें। बाकी इसके अदर में आप गले नहीं मिल सकते, हैंडशेक ना करें, क्योंकि ये बॉडी टच से भी फैलता है, जाहिर सी बात है। तो प्लीज़ आप हैंडशेक ना करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को सेफ रखें। आप अपने हाथ धोएं, दिन में डेली नहाएं, अपने कपड़ों को वॉश करें, सैनिटाइज़र यूज़ करें। हैंड वॉश के लिए आप डेटॉल या जो अदर चीज़ आपको अच्छी लगती है, मैं सजेस्ट नहीं करने का, वो आप यूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, अपने प्राइस जितने भी आपको सही लगे, कंफर्ट के अकॉर्डिंग। और मास्क को मैंने आपको मास्क के बारे में बताया, और थोड़ा स्पेसिफिक और बता देता हूँ। ये जो मास्क है, 3M जो मास्क है, ये सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, और सबसे ज़्यादा डिमांड भी इसकी इस टाइम है। बट इस टाइम और भी अदर कंपनीज़ के मास्क आ रहे हैं, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं आप ये यूज़ करें, जैसा आपको कंफर्ट लगे, जिसमें आपको बेहतर लगे, जो आपके
बजट में है आप वो परचेज़ करें। और आप इजीली ये भी परचेज़ कर सकते हैं, ये 60 रुपये का समथिंग कुछ था जो मैंने परचेज़ करा, आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो ब्रांड की कोई ज़रूरत नहीं, शो ऑफ कुछ नहीं करना, अपने आप को सेफ़ रखना है और अपने घर वालों को सेफ़ रखना है इस बीमारी से। और गर्म पानी का सबसे ज़्यादा यूज़ करना है। और अगर आप बाहर निकलते हैं इमरजेंसी से, तो इमरजेंसी में तो आप मेट्रो में भी अगर ट्रैवल करते हैं तो प्लीज़ बहुत ज़्यादा सेफ़ रहें, वहाँ बहुत ज़्यादा अवेयर रहें, क्योंकि काफ़ी यूट्यूब पे वीडियोस हैं, काफ़ी फेसबुक पे आपने व्हाट्सएप पे आपको मिल रहे होंगे कि ऑडियो आ रही है कि लॉकडाउन होने वाला है और नई नई इन्फॉर्मेशंस आ रही हैं कि भाई सब कुछ बंद हो जाएगा, यहाँ तक कि बैंक भी बंद हो जाएगी। तो ये रूमर्स भी हो सकते हैं, प्लीज़ इनको अवॉइड करें और अपनी सेफ्टी अपने हाथ में रखें, अपने घर में सामान ला के रख लें, सब्ज़ी और जो भी चीज़ है, ताकि आपको बाहर ना निकलना पड़े। अगर दिन में आप 10 बार निकलते हैं नई नई चीज़ों के लिए, तो आप एक ही बारी में सब कुछ कैरी कर लें। अगर आप ऑफिस आपके घर के पास ही है तो आप हो सके तो वर्क एट होम करें, या अगर पॉसिबल नहीं तो आप ऑफिस जाएँ अपने आप को सेफ रखकर। और पॉसिबल हो तो इन सब चीज़ों को यूज़ करें, क्योंकि इलाज से बेहतर परहेज़ है। अभी हम परहेज़ करेंगे तो हमें इलाज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर हमने अभी इसको रोक लिया तो इसकी जो तादाद दिन पे दिन बढ़ रही है 100 में 200 में, ये थम जाएगी और जो हमारा कनेक्शन है, इसकी जो चेन बन रही है, ये टूट जाएगी। इसी की मुहिम के लिए कल आप अपने घर पे रहें, मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ, अपील करता हूँ, और अपने अपने घर वालों को ख्याल रखें और हो सके घर का बना हाथ का खाना खाएँ और गर्म पानी का ज़्यादा यूज़ करें। गर्म पानी से इसके वायरस के कीटाणु मर जाते हैं। और कोरोना वायरस जो है इतनी बड़ी डिसीज़ नहीं है, लेकिन डिपेंड करता है आपके डेली रूटीन पे, डेली लाइफस्टाइल पे, कि आप क्या खाते हैं, कैसे रहते हैं, क्या खान पान है। और कनिका कपूर जो हमारी सिंगर है पंजाब की, पंजाबी सिंगर्स जो है कनिका कपूर, वो अभी लंदन से हालिया तौर पर आई थी, तो उनमें भी कोरोना वायरस का पॉजिटिव टेस्ट आया है। और काफ़ी MLA MPs हैं, उन पर भी टेस्ट हो रहा है। तो वो सब आइसोलेशन में है, आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बट फिर भी आप अपने घर वालों को बताएं इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा, इसकी रियलिटी क्या है, क्योंकि घर वाले हमसे ज़्यादा नहीं है। उनको आप समझाएं कि एग्जैक्ट में बीमारी क्या है और इसको किस तरीके से रोका जा सकता है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ, मेरी वीडियो के माध्यम से आप इसे शेयर करें और लोगों को अवेयर करें। और ये मास्क ज़रूर पहनें और ये मास्क ज़रूर परचेज़ कर लें। और अगर आपको इस तरीके के मास्क परचेज़ करने हैं तो मेरा एक फ्रेंड है उमर नाम का, तो आप, मैं उसका नंबर दे दूँगा, आप उससे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और तो ये मास्क जो मैंने आपको बताया, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और इस मास्क के साथ साथ आप अपना ख्याल रखें, एक्सरसाइज करें, अच्छा खाएं, बाहर का ना खाएं, क्योंकि बाहर का खाना खाने से हो सकता है प्रॉब्लम और बढ़े। और ज़्यादा से ज़्यादा आप जैसे मेट्रो में ट्रैवल करते हैं या आपका अपना व्हीकल है, तो ज़्यादा हो सके तो आप अपने ग्लव्स पहने और सफाई का ध्यान रखें, क्योंकि मेट्रो में नहीं पता किसको क्या प्रॉब्लम है। और अगर किसी को खांसी है, किसी को कफ है, तो हो सकता है, माइट बी पॉसिबल उसे कोरोना हो, बट मे बी उसे कोरोना नहीं भी हो सकता। अगर आपको कहीं पब्लिकली खांसी हो रही है तो आप इसका यूज़ ना करके ऐसा यूज़ करें, क्योंकि होता क्या है, अगर हम हाथ से इसे रोकेंगे तो हम मोस्टली हैंड टच करते हैं फेस से अपने, तो अगर खुदा ना खास्ता है, भगवान न करे, आपको प्रॉब्लम होगी तो ये बढ़ सकती है। इवन अगर आप इसका यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है, क्योंकि घर में जाके हम कपड़े चेंज कर लेते हैं, लेकिन हाथ तो हमारे वैसे ही रहेंगे। अगर आप पे सैनिटाइज़र नहीं है तो आप सैनिटाइज़र का यूज़ ना ही करेंगे। तो इसलिए इन चीज़ों का यूज़ करें, गर्म पानी पिएँ और बिल्कुल ना घबराएं। इंडिया जो है हमारी कंट्री, हर चीज़ से हमेशा हर चीज़ के लिए तैयार रहती है। और हम उम्मीद करते हैं, हम दुआ करते हैं, क्योंकि आखिरी ऑप्शन हमारे पास दुआ का ही होता है। तो दवा दुआ दोनों की ज़रूरत है। जो लोग बीमार हैं और उनके अगर आप जानने वाले हैं, उनकी फैमिली साथ रिलेटिव हैं, तो प्लीज़ उनकी भी मदद करें। और हो सके तो उन लोगों से बचें जिनको ये इस टाइम प्रॉब्लम चल रही है, क्योंकि ये जो है कनेक्टिविटी थ्रू बढ़ता है काफ़ी। और काफ़ी फिल्म स्टार, जैसे आपको पता है, मूवीज़ तक रिलीज़ होने वाली बंद हो गई हैं, IPL कैंसिल हो गए हैं, WWE FIC जितने भी मैचेस होते हैं फाइटिंग के और रेसलिंग के, सब बंद हुए हुए हैं। तो ये जो सब चीज़ें, इसका इफेक्ट यही है कि हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक को एक दूसरे से ना मिलना दिया जाए। और जितनी मार्केट्स होती हैं वो भी बंद हो गई हैं। लेकिन कुछ रूमर्स आ रही हैं कि दिल्ली की जो मार्केट होती है फ्रूट की, सब्ज़ी की, ये भी बंद रहेगी। तो डियर, ऐसा कुछ नहीं है, सब्ज़ी की मार्केट ओपन रहेगी और फ्रूट्स की मार्केट ओपन रहेंगी। तो बंद होंगे मॉल्स होंगे, क्योंकि मॉल्स में ज़्यादा लोग आते हैं, तो इसलिए मॉल्स को बंद कर दिया जाएगा। बाकी आप ये ना हो कि ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ परचेज़ करें, क्योंकि सब्ज़ी के और सब चीज़ों के प्राइस काफ़ी इंक्रीज़ हो रहे हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि मीट में ये पाया गया है, तो मेरा ये खुद का मानना है कि हो सकता है माइट भी उसमें कुछ हो। बट इनफैक्ट अगर ऐसा कुछ होता तो हमारी दिल्ली के अंदर जो मार्केट है
मुर्गों की वो है आपका गाज़ीपुर मंडी। अगर ऐसा कुछ होता वहाँ डेली रिसर्च टीम आती है, वो चेक करके जाती है, बट उसमें कुछ नहीं पाया गया, इन्फेक्टेड नहीं है। तो अगर ऐसा होता वो सीज़ कर देते, बट अभी तक वो सीज़ नहीं हुई। तो इन चीज़ों को आप ना माने, मेरा तो यही मानना है। बाकी आपके ऊपर है, इट्स अप टू यू। मैं ये नहीं कहूँ कि आप ज़बरदस्ती खाएँ, बट अगर आपको अच्छा लगता है तो आप टेस्ट कर सकते हैं। बट हाँ, घर का बना, बाहर का ना खाएँ। और दूसरा, हो सके अपने और अपने घर वालों को कल बाहर ना निकलने दें, क्योंकि कल जो है 22 तारीख है और मोदी जी ने एक अपील करी है सबसे, हम सबसे, कि कल हो सके तो कर्फ्यू वाला माहौल बना के रखें, अपने घर में रहें और कहीं ना जाएं, क्योंकि ये जो वायरस है ये 12 घंटे तक ही काम करता है, उसके बाद ही ख़त्म हो जाता है। तो जैसा कि मोदी जी ने बताया 7 से 9 ये 14 घंटे का टाइम होता है। तो बेसिकली देखा जाए तो 12 घंटे के बीच का टाइम और 14 घंटे, 2 घंटे में एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, जिसकी वजह से इसका जो असर है कनेक्टिविटी का वो ख़त्म हो जाएगा और इससे हमें ही बेनिफिट है।